मीलो और केटी की कहानी। जनूबी कोरिया के एक छोटे से गांव में, जहां पहाड़ों की सरसब्ज वादियों में बादल रक्स करते थे, एक बली का बच्चा मीलो अपनी माँ केटी के साथ एक पुरअमन जिंदगी गुजार रहा था। ये गांव इतना छोटा था कि यहाँ के लोग एक दूसरे को बहुत करीब से जानते थे और सब जानते थे कि केटी एक हुनरमंद बली है जो हर किसी की मदद करती है। केटी, जो कि एक तजर्बाकार बली थी, गांव में चूहों का शिकार करने और घरों को साफ सुथरा रखने में माहिर थी। हर रोज वो लोगों के घरों में जाकर चूहों को पकड़ती और उन्हें बाहर निकाल देती ताकि गांव के लोग आराम से रह सकें। इसका दिल बहुत बड़ा था और वो हमेशा दूसरों की मदद करती थी। इब्तिदाई दिन। मीलो बहुत प्यारा और नेक बली का बच्चा था। वो दिन रात अपनी माँ की रहनुमाई में जिंदगी गुजार रहा था। जब केटी चूहे पकड़ने के लिए बाहर निकलती तो मीलो भी इसके पीछे पीछे जाता। वो माँ की तरह चूहे पकड़ने की कोशिश करता, लेकिन अभी वो इस काम में इतना माहिर नहीं था। केटी हमेशा नरमी से इसकी रहनुमाई करती और मीलो को सिखाती कि मेहनत और सब्र से हर काम में कामयाबी मिलती है। मीलो, याद रखो कि जिंदगी में मेहनत और सब्र से ही कामयाबी मिलती है। केटी हमेशा इसे यही कहती। मीलो अपनी माँ की बातों को दिल ओ जान से मानता था और हर दिन नई चीजें सीखता रहता। केटी की आंखों में हमेशा मोहब्बत और फिक्रमंदी थी। वो चाहती थी कि मीलो बड़ा होकर इससे भी ज्यादा हुनरमंद बने, लेकिन वो ये भी जानती थी कि जिंदगी का सफर कभी सीधा नहीं होता। इसके लिए कभी न कभी मुश्किलात आएंगी और उसको उनका मुकाबला करने के लिए मजबूत होना होगा। एक दिन का वाकया। एक दिन गांव में एक गैर मुतवक्के वाकया पेश आया। गांव के करीब एक बड़ी जंगल से चूहों का एक गिरोह गांव में आ गया। ये चूहे इतने ज्यादा थे कि गांव के लोग परेशान हो गए। वो केटी से मदद के लिए आए, लेकिन इस बार केटी के लिए ये चैलेंज बहुत बड़ा था। इसने मीलो को कहा, ये चूहे ज्यादा हैं और हमें उनसे लड़ने के लिए मजीद मेहनत करनी होगी। मीलो ने अपनी माँ की बातों को दिल से सुना और फैसला किया कि वो इस बार इस चैलेंज का सामना करेगा। वो माँ की तरह चूहे पकड़ने की पूरी कोशिश करता, लेकिन ये काम इतना आसान नहीं था। केटी ने मीलो को कहा, याद रखो बेटा, ये चैलेंज सिर्फ तुम्हारा नहीं है, ये गांव के हर फर्द का है। तुम्हें मेहनत के साथ इस काम को करना होगा। मीलो ने एक नया हौसला पकड़ा और माँ के साथ काम में लग गया। वो दिन रात चूहों का पीछा करता और जल्द ही इसने कई चूहों को पकड़ लिया। लेकिन फिर एक दिन वो और केटी दोनों एक बड़े चूहे के सामने आ गए जो बाकी तमाम चूहों से ज्यादा चालाक और ताकतवर था। नया चैलेंज। वो चूहा बहुत जल्द मीलो और केटी से बचकर निकल गया। मीलो ने अफसुर्दा होकर कहा, माँ, मैं नाकाम हो गया हूँ। हम वो बड़ा चूहा पकड़ नहीं पाए। केटी ने मीलो के सर पर हाथ रखते हुए कहा, बेटा, नाकामी से डरने की जरूरत नहीं। हर नाकामी हमें कुछ नया सिखाती है। हमें दोबारा कोशिश करनी चाहिए। केटी ने फैसला किया कि वो और मीलो एक नई हिकमत अमली अपनाएंगे। इस बार वो चूहे को फांसने के लिए ज्यादा जहानत से काम लेंगे। मीलो और केटी ने पूरे गांव में छोटे छोटे जाल लगा दिए और चूहों को इनमें फांसने की कोशिश की। एक दिन जब मीलो और केटी ने दोबारा कोशिश की तो वो बड़े चूहे को पकड़ने में कामयाब हो गए। ये एक बड़ी कामयाबी थी और पूरे गांव में जश्न का समा था। गांव की जिंदगी में बदलाव। चूहों के खात्मे के बाद गांव की जिंदगी दोबारा सुकूनत में आ गई। गांव के लोग केटी और मीलो का शुक्रिया अदा करने आए और उनके काम की कदर की। मीलो ने अपनी माँ से सीखा कि जिंदगी में कामयाबी मेहनत और हिम्मत से हासिल की जाती है। वो जानता था कि इसके सामने अभी बहुत चैलेंजेस आएंगे, लेकिन वो उनसे नबर्द आजमा होने के लिए तैयार था। केटी ने कहा, बेटा, तुमने वो दिखाया है जो मैं चाहती थी कि तुम सीखो। जिंदगी में हमेशा हिम्मत रखना और कभी भी मुश्किलात से नहीं घबराना। मीलो ने अपनी माँ की बातों को दिल से सुना और इस दिन के बाद इसकी जिंदगी का मकसद साफ हो गया। इख्तिताम। मीलो और केटी का रिश्ता और मजबूत हो गया था। वो न सिर्फ एक दूसरे की मदद करते थे बल्कि एक दूसरे से बहुत कुछ सीखते थे। गांव के लोग उनकी इज्जत करते थे और उन्हें अपने गांव का कीमती हिस्सा समझते थे। और यूं एक बली के बच्चे मीलो ने अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी हकीकत सीख ली कि मेहनत, सब्र और अज़्म से किसी भी चैलेंज को जीता जा सकता है।